वैल्यू कह सकते हैं कि वही मेरी जबरदस्त रिपोर्ट हो रही है सुबह 5 बजे। वही अनुज पहले बहुत वो कह रहा था कि भाई मैं कराटे नहीं लेता। देख ले 5 बजे सोने नहीं दिया तूने, किसको भी उठा दिए, तारा को भी। मैंने भी देख लिया, बहुत अच्छे से रिकॉर्ड करी है उसने। ले ले कराटे ले लिया, ठीक है। अब ये IAS BS वाले ग्रुप में जाएगा।